सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले iQOO Z10R 5G का फ़ोन अगर आप यूज़ करते हो, जैसे इसमें वॉल्यूम प्रॉब्लम है या साउंड प्रॉब्लम बोलते हैं, तो कम आ रहा है या बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में आपको लाइक करके बताएंगे, वो भी सेटअप करके। तो आप फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। तो आपको यहाँ थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कर लेना है। जब ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हो साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने मिलता है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। क्लिक करते हो यहाँ पे जिस वॉल्यूम को प्रॉब्लम देखने को मिलता है, रिंगटोन या अलार्म का जिस वॉल्यूम बढ़ाना है तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। फिलहाल मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, नीचे वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ेगा, फिर अगर बंद रहता है तो 100% बढ़ता है। तो फिर हम यहाँ से ऑन कर दिए, तो यहाँ देख सकते हो ऊपर की साइड 150% वॉल्यूम बढ़ चुका। इसी तरह से वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कर पाएंगे। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा।